हेलो फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में हम एसएससी सीजीएल टायर 1 में पूछा गया प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन देखेंगे। एन आर्टिकल इज मार्क्ड एट 550 इफ इट इज सोल्ड एट अ डिस्काउंट ऑफ 40% देन द सेलिंग प्राइस बिकम 10% मोर देन इट्स कॉस्ट प्राइस। सो व्हाट इज द कॉस्ट प्राइस? हमें मार्क प्राइस दी गई है। मार्क प्राइस कितनी? 550। और क्या बोला गया है? इफ इट इज सोल्ड एट द डिस्काउंट ऑफ 40%। 40% यानी कितना? 2/3। ठीक है, रेशियो में लिखेंगे तो सॉरी 2/5। ठीक है, तो 5 पे 2 का डिस्काउंट मिल रहा है मतलब 3। तो ये हो जाएंगे मार्क प्राइस और ये हो जाएंगे सेलिंग प्राइस। ठीक है, फिर क्या बोला है? देन द सेलिंग प्राइस बिकम 10% मोर देन इट्स कॉस्ट प्राइस। यानी कॉस्ट प्राइस अगर 10 है तो ये कितना हो जाएंगे? 11, मतलब 10% ज़्यादा। तो पहले हम इसको इक्वल कर लेंगे, इसको 11 इंटू 3 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? 33। अगर इसको 3 से मल्टीप्लाई कर रहा है तो इसको भी 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 30। और ये 11 से मल्टीप्लाई तो इसको भी 11 से, तो हो जाएगा 55। और ये 55 की वैल्यू हमें दी है 550, मतलब एक की वैल्यू 10। तो हमें क्या पूछा गया है? कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा? इंटू 10 करेंगे तो ये हो जाएगा 300। थैंक यू।